है जैसे तुम एक बाजार की सड़क जिस पर न मालूम क्या क्या चल रहा है, जिसके बीच कोई व्यवस्था नहीं है, अराजकता है। इस अराजक स्थिति से अगर तुम चाहो कि तुम उस महासंगीत को सुन लोगे तो असंभव है। पर अगर तुम थोड़ी चेष्टा करो तो उसके खंड सुनाई पड़ सकते हैं, क्योंकि तुम चाहे कितनी ही अराजकता में हो, तुम जीवित हो, यही इस बात की खबर है कि कुछ ना कुछ लय तुम्हारे भीतर भी होगी, अन्यथा जी नहीं सकते हो। तुम टूट जाते, बिखर जाते। अगर सच में ही तुम्हारी भीड़ इतनी बड़ी हो गई हो कि तुम्हारे भीतर उस भीड़ को जोड़ने वाला कोई भी ना बचा हो, तो तुम खंड खंड होकर गिर जाओगे। तुम उस मकान की तरह गिर जाओगे जिसकी ईंटों के बीच का सब जोड़ खो गया। तुम भूमिसात हो जाओगे, लेकिन तुम जीवित हो, मिट नहीं गए हो, भूमिसात नहीं हुए हो। इसलिए चाहे कितना ही उपद्रव तुम्हारे भीतर हो और कितने ही स्वरों के बीच तनाव हो और कितने ही स्वरों के बीच संघर्ष हो, कहीं ना कोई चीज तुम्हें जोड़ती होगी, अन्यथा तुम हो कैसे सकते हो। कोई ना कोई चीज तुम्हें बांधे होगी। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ संगीत तुम्हारे इस उपद्रव में भी मौजूद है। चाहे कभी उसकी झलक मिलती हो, किसी दिन सुबह सूरज को उगते देखकर तुम्हें शांति की लहर दौड़ जाती हो, या किसी दिन रात आकाश में तारे भरे हो और तुम जमीन पर लेटे उन्हें देख रहे हो, अचानक सब मौन हो जाता हो, या किसी के प्रेम के क्षण में, या किसी संगीत को सुनकर, या किसी नर्तक को नाचते देखकर तुम्हारे भीतर भी कुछ नृत्य बंध जाता हो। कहीं कोई क्षणों में तुम्हें भी एक झलक संगीत की मिलती। उस झलक को ही तुम कभी सुख कहते हो, उसी झलक को तुम कभी शांति कहते हो, उसी झलक को कभी तुम रस कहते हो। तुमने बहुत नाम दिए हैं, लेकिन वो झलक इसी बात की है। बाहर की कोई घटना की उपस्थिति में भीतर तुम बंध जाते हो। तुम्हारा उपद्रव एक क्षण को खो जाता है और तुम्हारे भीतर स्वर एक क्षण को मिल जाते, लहरें एक क्षण को सागर हो जाती और तुम्हारे भीतर जैसे एक द्वार खुल जाता। क्षण भर को ही सही एक झलक मिलती है और जगत दूसरा हो जाता। ये संभावना है, खंड ही तुम्हें अनुभव में आएगा, बहुत दूर की ध्वनि तुम्हें सुनाई पड़ेगी। इसलिए ये सूत्र कहता है पांचवा, सुने गए स्वर माधुर्य को अपनी स्मृति में अंकित करो। तुम्हारे जीवन में जो भी ऐसी घटनाएं घटी हो जब तुमने रस का, संगीत का, लय का अनुभव किया हो, तो उनको अपनी स्मृति में संजो, उनको खो मत जाने दो।